तेजस अर्थात भारत की शान। यह भारत का पहला स्वदेशी जेट लड़ाकू विमान है। यह एक सीट और एक जेट इंजन वाला हल्का युद्धक विमान है। चीते सी चाल और सिंह के समान इसकी गर्जना से दुश्मन पनाह मांगेंगे। इस एक तेजस विमान की कीमत है लगभग 3 करोड़ 10 लाख रुपए और इसके गुण इतने कि विश्व की बड़ी शक्तियां दांतों तले उंगलियां दबा रही हैं।